मैंने पहले यहाँ पे पानी पिया, यहाँ मैंगो रखे थे, मैंगो की कटिंग हो गई। और ये देखो यहाँ पे कल रात की पसीने रखी थी, ये ब्रेड लेके आए हैं, मैंगो ये रहा, मैंगो कट रहे हैं धीमे धीमे। यहाँ मैंगो मम्मी काट रही हैं, इसमें डालेंगी फिर मैंगो जूस बनेगा। ये पता नहीं मम्मी ने कल रात को बनाए थे, सैंडविच थे, उसकी पिट्टी बड़ी अच्छी बनी थी। गैस है, यहाँ देसी घी में बनेंगे। मैंगो कट गए हैं, देखो गाइस यहाँ मैंगो सभी कट गए थे। अब मम्मी ये लेने आ रही है दूध और काजू और बादाम। तो निकाला दूध, यहाँ मैं निकाल रहा था काजू और बादाम। काजू तो गाइस ये रहे और बादाम भी ये रहे, तो हम डालते हैं इसमें काजू और बादाम। चलो चलते हैं। मम्मी ने डाल दिया यहाँ दूध, यहाँ डालेंगे काजू बादाम। काजू पैकेट वाले अच्छे होते हैं। बादाम देखो, बादाम डाल दिए मम्मी ने, काजू भी डाल दी हैं, काजू एक खा लिया मम्मी ने। और ये मम्मी ने यहाँ पर डाली है मूंगफली। मम्मी कुछ बचा लेना ऊपर भी डालने के लिए, मूंगफली डाल दी। यहाँ डालेगी चीनी, फिर हम डालेंगे इसमें आइस। चीनी अपने खाने के अनुसार डालना, ज़्यादा मीठा मत करना। ये देखो लगी चीनी। अब यहाँ से निकाली मिक्सी। चलो सैंडविच नहीं, चलो डरा सैंडविच दो।